अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त अब आप ठीक होंगे। दोस्तों सुबह हो गई है और मैं अपने जो बर्ड्स हैं उनको दाना पानी डालने लगा हूँ। रात के वक्त मैं इनको ऊपर से कवर कर देता हूँ उनके केज के, ताकि सर्दी से महफूज रहें, क्योंकि इन दिनों सर्दी बहुत ज़्यादा है, इसलिए इनके लिए एहतियात की ज़रूरत होती है। तो अब मैं इनको खोलने लगा हूँ जी। ये देखें, बहुत खुश हो गए हैं कि हमारा कवर जो है केज के ऊपर से वो हटा दिया गया है। अब ये शोर करेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत खुश हो रहे हैं बर्ड्स। माशाल्लाह से सारे बर्ड्स ठीक ठाक हैं। अब मैं इनको फीड रखूँगा। ये जी इनकी फीड है, इसमें बाजरा, सूरजमुखी, इसके अलावा मूंगी है और 2-3 चीज़ें शामिल हैं। ये शौक से खा लेती हैं। ये इधर मैं रख दूँगा और ये खाते रहेंगे। ये इनके लिए ताज़ा पानी बाहर से लेकर आया था, इनको पानी भी रख देंगे। सबसे पहले ये देखो, सुबह सुबह के वक्त पानी पी लेते हैं, ये ताज़ा पानी हो तो। ये देख लें, फीड खा रहे हैं। जो दोस्त मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, मेरे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं, उनसे गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हर नई वीडियो मिलती रहे।